हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल द वाइट डेथ में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अनबॉक्सिंग एंड डिटेल रिव्यू कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाले गेमिंग कीबोर्ड का, जिसका मॉडल नंबर है CBGK11 ब्लैक आई। तो चलो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग को और बाद में करेंगे उसका डिटेल रिव्यू भी। जैसे कि आप बॉक्स देखकर समझ ही गए होंगे कि मैंने ये परचेस किया है कॉस्मिक बाइट की वेबसाइट से ही। बात करते हैं इसकी प्राइस की, तो मुझे ये पड़ा था 3200 में एंड इसकी प्राइस वेरी होती रहती है 3000 से लेके 4000 तक। ये आपको अमेज़न से भी मिल सकता है एंड आप कॉस्मिक बाइट की खुद की वेबसाइट से भी ले सकते हैं। अगर आप ये परचेस करना चाहते हैं तो उसकी परचेस की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं एक पार्सल पैकेज है ऊपर वाला, उसे भी काफ़ी बढ़िया से हैंडल किया गया है। इसमें स्पॉन्ज अच्छी तरह से रैप किए गए हैं। तो चलो मैं इसे फटाफट से हटा लेता हूँ। बॉक्स पीछे की तरफ से कुछ ऐसा दिखता है। साइड में दिया गया है इसका मॉडल नंबर जो कि है ब्लैक आई। इसका फ्रंट लुक कुछ ऐसा है और साइड में जो फंक्शनैलिटी है वो भी डिस्प्ले की गई है। ये सब फंक्शनैलिटी हम डिटेल रिव्यू में चेक करेंगे, क्या क्या फंक्शनैलिटी है और हमें क्या क्या इसमें देखने को मिलता है। ये कीबोर्ड दूसरे कलरों में भी उपलब्ध हो सकता है, पर मैंने जब परचेस किया तब ब्लैक ही कलर था, मैंने ब्लैक कलर परचेस किया है। बात करें बॉक्स के पिछले हिस्से की, तो पिछले हिस्से में टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, फीचर्स एंड ऑल द डिटेल्स हमें इन डिटेल में दी गई है। ये कीबोर्ड दो वेरिएंट में आता है, एक है ब्राउन स्विच एंड एक है ब्लू स्विच। मैंने ब्राउन स्विच वाला मंगवाया है। ब्लू स्विच में ब्राउन की के कंपैरिजन में क्लिकिंग साउंड ज़्यादा आता है। तो चलो बिना देरी किए इस बॉक्स को भी कर लेते हैं ओपन। बॉक्स में सबसे पहले हमें देखने को मिलती है ये स्विच इजेक्टर। इससे हम अपनी स्विच को निकाल सकते हैं और बाद में हमें देखने को मिलता है एक डॉक्यूमेंट जिसमें सब डिटेल्स इन्फॉर्मेशन है, कीबोर्ड को कैसे यूज़ करें, उसकी फंक्शनैलिटी क्या है। उसके बाद हमें बॉक्स में देखने को मिलता है यह एक रिस्ट रेस्ट। यह काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और चलो इसको बाहर निकल के देखते हैं। यह दो कलरों में अवेलेबल है, एक है ब्लैक एंड एक है रेड। जैसे कि हमने ब्लैक कीबोर्ड मंगवाया है तो ये ब्लैक में अवेलेबल है। इसके नीचे आने वाले दो एजेस की मदद से हम इसे कीबोर्ड में फिक्स कर सकते हैं और उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। यह मैट फिनिशिंग के साथ आता है, तो इसमें फिंगरप्रिंट छपती ही नहीं है, तो ये काफ़ी सही बात है। इसमें हम फिंगरप्रिंट देखने को नहीं मिलती है। बढ़ते हैं अगले कंटेंट की तरफ। अगले में हमें देखने को मिलता है यह केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। यह एक ब्रेडेड केबल है। इसकी लेंथ है 1.8 मीटर की एंड USB गोल्ड प्लेटेड के साथ आता है, तो इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया होने वाली है। अब निकाल देते हैं हमारी मेन प्रोडक्ट को, जो कि कीबोर्ड है इटसेल्फ। तो चलो इसे फटाफट से ब्रेप से बाहर निकालते हैं। कीबोर्ड का वेट काफ़ी सही है, काफ़ी हेवी है, तो वो स्लिप नहीं होगा। और इसके पीछे यह है उसके स्टैंड जो कि काम आएंगे हमें एडजस्ट करने के लिए उसकी हाइट। ये था कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग। तो चलो दोस्तों चलते हैं इसके रिव्यू की तरफ और देखते हैं इसमें क्या क्या फीचर्स अवेलेबल है। बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। इसमें यूज़ किया है हाई परफॉर्मेंस चिप जो ऑनलाइन अपडेट को सपोर्ट करता है एंड ग्रेड ए क्वालिटी के साथ 1.6 mm FR4 डबल PCB बोर्ड के साथ आता है। ये कीबोर्ड लगभग सभी ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है, जिसमें एंड्रॉयड भी शामिल है। ब्राउन की का साउंड सॉफ्ट क्लिक जैसा है। आप रियल लाइफ में की साउंड कैसा होता है ये ऑडियो से सुन सकते हैं। यह एक फुल साइज कीबोर्ड है जिसमें 104 की अवेलेबल है एंड उसकी लाइफ 50 मिलियन प्रेस पर ईच की है। सभी की एंटी घोस्टिंग के साथ आती है एंड किक के साथ आता है आर्म रेस्ट, जो कि हमारी गेमिंग एंड टाइपिंग को काफ़ी कंफर्टेबल कर देता है। कीबोर्ड में 8 मल्टीमीडिया की अवेलेबल है जिसे हम फंक्शनैलिटी की के साथ यूज कर सकते हैं। कीबोर्ड का सबसे अच्छा फीचर उसकी बैकलाइटिंग है एंड काफ़ी ब्राइट है। कीबोर्ड 13 बैकलाइट इफेक्ट के साथ आता है
जिसको हम 3 लेवल ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं एंड 4 लेवल उसकी स्पीड एडजस्ट कर सकते हैं। कीबोर्ड की इफेक्ट चेंज करने के लिए फंक्शन की को दबाए रखें और प्रेस करें स्क्रीन लॉक की को, उससे आपकी इफेक्ट चेंज होगी। और उसमें अगर आपको कलर चेंज करना है तो फंक्शन की को दबाए रखें एंड बाद में प्रेस करें होम की को, उससे आपके इफेक्ट के कलर चेंजेस होंगे। एंड अगर आपको उसकी ब्राइटनेस कम या ज़्यादा करनी है तो उसे आप फंक्शन की दबाए रखें एंड अप एरो एंड डाउन एरो से उसे कर सकते हैं। अगर आपको इफेक्ट की स्पीड कम या ज़्यादा करनी है तो फंक्शन की को दबाए रखें एंड लेफ्ट एंड राइट एरो से उसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कीबोर्ड में आने वाली सभी 13 इफेक्ट्स को। सेल सपोर्ट की तो मेरी एक की डैमेज हो गई थी और वर्क नहीं कर रही थी। मैंने कस्टमर केयर में कॉल किया और जैसा जैसा उसने कहा वैसे मैंने उस की को क्लीन किया और बाद में फिर वर्क करने लगी। अगर वो फॉल्टी की होती तो वो रिप्लेस भी कर देते। तो आफ्टर सेल सपोर्ट उसका काफ़ी अच्छा है। बात करें इसके कॉन्स की तो कॉन्स मुझे ढूंढने पर भी नहीं मिले। अगर आप कीबोर्ड का साउंड अच्छा नहीं लगता तो वो आप उसे उसका कॉन्स मान सकते हैं। बाकी इस कीबोर्ड में कुछ कॉन्स नहीं है। ड्यूरेबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। आप गेमिंग एंड टाइपिंग के लिए मैं ज़रूर रिकमेंडेड करूँगा आप लोगों को। अगर आपको इस कीबोर्ड के रिलेटेड कोई क्वेरी है एंड वीडियो के रिलेटेड कोई सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड ऐसे ही गेमिंग एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।